हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम एक एंड्रॉयड फ़ोन का चार्जिंग पिन बदलेंगे। कस्टमर का कहना था कि यह फ़ोन चार्ज नहीं हो रहा है, तो इसमें मैंने चेक किया तो यह चार्जर पिन ख़राब है। तो चार्जर पिन को हम बदल करके एक नया चार्जर पिन लगाएंगे। तो देखिए इस वीडियो में किस तरह से लगाते हैं। दोस्तों, अगर आप किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन को खोलते हैं तो आप उसके पार्ट को आराम से और आसानी से खोलें और उसे अच्छे से अलग करके रखें ताकि कोई भी चीज़ टूटे ना और फिर लगाने में कोई प्रॉब्लम ना हो। दोस्तों, जब भी आप सोल्डिंग करते हो तो आप सोल्डिंग को बारीकी से करें, जिससे किसी भी सोल्डरिंग आयरन दूसरे पार्ट में न सटने से थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। मोबाइल हीट भी हो सकता है और ख़राब भी हो सकता है।